नमस्ते दोस्तों, आपका स्वागत है हमारी रंगीन दुनिया में। ये एक ऐसा वॉशिंग मशीन है जिसमें बिजली की ज़रूरत नहीं है। इस गाड़ी के पहिए निकाल के उस पे ट्रॉली के पहिए डाले गए हैं। ये एक नए किस्म के पत्थर है जो मिले गए हैं यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में, और इसकी खूबियत ये है कि अगर इसको यूवी लाइट पे डालें तो ऐसे दिखते हैं। So this is what they look like without. You can see there's a couple different patterns going on, and they fluoresce very brightly under long wave UV. Quite a few different flavors. And white light back on, and take the UV away. He's coming. क्या आपको कभी ऐसा लगा है कि आपको कोई देख रहा है? अगर आपको ऐसा लगा है तो ये कैमरा आपके लिए बहुत अच्छा है। इस कैमरे से पता चलता है कि आपके आजू बाजू कोई कैमरा है या नहीं। Are specifically engineered to bounce off of the reflective surface, which all camera lenses have, no matter how big or small they may be. साउथ मैडागास्कर में साल में एक ही बार बारिश होती है, और ये देखिए कैसे ये कछुए आ गए पानी पीने के लिए। इसे कहते हैं 3D ज़ूट्रोप, जिसको बहुत तेज घुमाने से किसी भी चीज में जान आ जाती है। साउथ अफ्रीका में तो ऐसे भी स्विमिंग पूल मिलते हैं। आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलेंगे अगले हफ्ते नए वीडियोस के साथ। सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।